मोहतरम सामीन, आज का मौजू है कॉमन माइना। इनके लिए हमने पूरा 1 साल इनको फिल्माया, इनके लिए इनके बारे में हमने एक डॉक्यूमेंट्री तैयार किया, पूरा 1 सीज़न हमने इनका वेट किया, हमने इनको हर तरह से फिल्माया, इनको सहराओं में, जंगलों में, खेतों में, खलिहानों में, घास में, जहाँ जहाँ ये अंडे देते हैं वहाँ पर हर जगह हमने इनको फिल्माने की कोशिश किया है। फ़िलहाल हम पिक्चर आपको इनका थोड़ा जो पिक्चर हमने वो किए हुए हैं वो क्लिक आपको दिखाने वाले हैं। ये छोटा सा ट्रेलर है जो हम आपको दिखा रहे हैं। अनकरीब हम इनका एक मुकम्मल डॉक्यूमेंट्री आपको अपलोड करने वाले हैं आपके लिए। सो इंशाल्लाह वो डॉक्यूमेंट्री आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है, जो सिर्फ़ और सिर्फ कॉमन माइना के बारे में है।